जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते तो हमारा दिमाग चिल्लाता है, ये तो मस्त चीज़ है, मैं भी करूँगा। तुम्हें भी आ गई ना, आई ना तुम्हें भी, और हम फट से उबासी ले लेते हैं। ये सब मिरर न्यूरॉन्स के कमाल है। ये सब बंदरों से लेकर इंसानों तक का सफर तय कर कर आए हैं, क्योंकि हमारे बंदर पूर्वज थे। हाँ, तुम्हारे भी। जो हम करते हैं वही बंदर करने लगते हैं। नकल में नंबर वन होते हैं बंदर, नकल में नंबर वन होते हैं बंदर। और हमारे दिमाग में भी यही न्यूरॉन्स होते हैं, और वो बोलते हैं भाई वो हंस रहा है, तू भी हंसना, वो इमोशनल है, तू भी रो लेना, और हम भी रोने लग जाते हैं। लेकिन उबासी का असली राज वो तो साइंटिस्ट भी आज तक क्रैक नहीं कर पाए। शायद हम इंसान दुनिया के सबसे बड़ी कॉपी कैट है। नीचे देखो सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, तो देख क्या रहे हो, दबा दो उसको।